every time we talk about any disease, हमेशा ये एक particular आता है point, good lifestyle, good diet and exercise. तो ये बहुत ज़्यादा important है किसी बीमारी से बचने के लिए. And again, मैं ये बोलना चाहूँगी कि जो allergies हैं, वो time to time भी develop हो सकती हैं, या फिर वो बचपन से होती हैं हमको, या फिर वो like जैसे हमें कभी भी होती है और हम उसका ख्याल रखने लगते हैं और वो खत्म हो जाए तो दोबारा स्टार्ट हो सकती है. जी ये भी एक मतलब कॉमन क्वेश्चन है, लेकिन इसका आंसर ये है कि यूजुअली एलर्जीज जेनेटिकली नहीं होती, कुछ कुछ प्रेडिस्पोजिशन होता है, लेकिन अगर आपके एनवायरमेंट में एक्सपोजर ज्यादा है किसी चीज का तो वो एलर्जीज आपके टाइम के साथ बढ़ भी सकती है, और अगर आपकी बॉडी में उसका प्रोसेसिंग ठीक से हुआ है तो आपकी टाइम के साथ चेंज भी हो सकती है, कम भी हो सकती है, लाइफ लॉन्ग खत्म भी हो सकती है. तो इसका जो रेस्पॉन्स है इज हाईली वेरिएबल एक्चुअली, तो यू कैन नॉट प्रिडिक्ट कि ये जो एलर्जी है ये लाइफ लॉन्ग रहेगी. कुछ कुछ एलर्जीज लाइफ लॉन्ग रहती है, कुछ कुछ टाइम के साथ में आपकी बॉडी के रेस्पॉन्स के साथ में आपके डाइटरी हैबिट्स के साथ में चेंज हो सकती है. और हमें अपनी एज के अकॉर्डिंग या फिर टाइम के साथ हमें कोई एलर्जी नहीं डेवलप भी हो सकती. बिल्कुल सर, मैं जानना चाहूंगी कि कोई ऐसे की स्टेप्स हैं जो कोई भी इंडिविजुअल आइडेंटिफाई कर सके एलर्जी को. की स्टेप्स बेसिकली एज वी सेड एलर्जी इज इमीडिएट रिएक्शन. तो अगर इमीडिएट रिएक्शन आपको किसी चीज के एक्सपोजर से हो रहा है, वो चाहे टॉक्सिन है, चाहे कुछ भी इनहेल्ड फ्यूम्स हैं, या ऐसा आपने खाना खाया जो आपको नुकसान दे रहा है इमीडिएटली, then you know that trigger. Point is allergies में तो एक जो dangerous situation है वो ये है कि आपकी body में उसकी memory रह जाती है. तो अगर आपको किसी चीज़ से allergy हुई है, reaction हुआ है, तो अगली बार उसका reaction जो आपकी body में होगा वो ज़्यादा होगा. तो इसलिए we always advise कि आपको जिस चीज़ से allergy है आप वो दोबारा उसके exposure से बचें. If you can remove it, if you can identify that allergen, नहीं कर पाएंगे तो then we can't do anything. But ultimately in most of the cases you can find out what's the actual allergen is. Then you can remove it from your diet, from your environment. Then you can be free of it. But अगर वो आप नहीं करेंगे तो फिर आपका response आपके लिए ज़्यादा खतरनाक, ज़्यादा सीवियर होता रहेगा. जैसे I give an example, अभी last week I've seen the patient. So she started having symptoms at the age of 16, just 1 year back. Initially she had just mild symptoms, mild rash or itchiness or cough. Next time she had the exposure, at that time she had a severe reaction, severe edema around the face, around the lips. Again, next time she had exposure, she landed up in the hospital emergency because her complete, choked completely. The tongue was very, very swollen. So we have to keep her in ICU for 2 weeks. So we have to give them anti-allergic immunosuppressant also to calm down the allergy. So what kind of allergy that was? It was not, still not, maybe she had it, she suspected it as a peanut allergy. Okay. Mostly. Okay. But still we have, because in acute allergy we cannot use the test because patient having hyperreaction. Once the patient having no allergy symptom, then only we can go for allergy test. And sir, इसका कोई long term effect भी होता है हमारी allergies के हिसाब से, बताया कि death तक भी हो सकती है अगर उसको manage ना किया जाए और उसको अगर हम seriously ना लें, तो उन क्या के long term effects देख सकते हैं? देखिए ऐसा respiratory cases में होता है, जैसे allergies हैं आपको तो it may convert into asthma, it may convert into hypersensitivity pneumonitis. So these are the two chronic complications I would say of allergy. So yes, it may have a long-term impact. अगर आपका gut का issue है, तो gut में the reason is, one reason is leaky gut syndrome. What is leaky gut? अगर आपके gut में जो filter है, जो हमारे खाने को absorb करके, digest करके blood में लेके जाते हैं, अगर वहाँ पे कोई issue है, तो आपके toxins जो blood में नहीं जाने चाहिए, वो भी आपके intestine के through blood में चले जाते हैं. And that may produce some kind of allergy or reaction. उस केस में अगर आप गट को अपने ही करते हैं तो आप उस एलर्जी से छुटकारा पा सकते हैं. एंड अगर हम बात करें सर होम रेमेडीज की, अगर
अगर हमारे पास अगर हमें एलर्जी को फील हुई है तो क्या कोई हम होम रेमेडीज यूज करके को भगा सकते हैं या फिर हमको हमेशा मेडिकेशन की जरूरत है? देखिए एलर्जीज में यूजुअली मेडिकेशन इज ओनली शॉर्ट टर्म ट्रीटमेंट. द बेस्ट एक्चुअली ट्रीटमेंट इज आइदर नेचुरल ट्रीटमेंट और जस्ट आइडेंटिफाई द एलर्जन एंड रिमूव इट. एंड द नेचुरल ट्रीटमेंट तुलसी इज वेरी इफेक्टिव. तुलसी यू कैन टेक तुलसी टैबलेट्स और तुलसी डिकॉक्शन तुलसी वाटर एनी काइंड ऑफ एलर्जी आइदर इज रेस्पिरेटरी एलर्जी और स्किन एलर्जी. विटामिन सी इनटेक शुड बी वेरी हाई. विटामिन सी इज ए इम्यूनो मॉड्यूलेटर. आपकी इम्यून रिस्पॉन्स को मॉडिफाई या बैलेंस करता है. तो विटामिन सी इनटेक अगर आप बढ़ाते हैं अपना बाय टेकिंग मोर फ्रूट्स एंड सम स्पेसिफिक हर्ब्स देन योर एलर्जिक रिस्पॉन्स कैन बी कंट्रोल. ओके एंड लाइफस्टाइल चेंजेस जो आपने बताए कि बहुत ज्यादा ख्याल रखना होता है और अच्छा खाना अच्छी एक्सरसाइज. Yeah, basically, एक नेचुरल बेसिकली आई वुड से कि जो नेचर ने हमें जिस फॉर्म में दिया है हमें उसी फॉर्म में कंज्यूम करना है. आजकल व्हाट वी आर टेकिंग इज एवरीथिंग इज मॉडिफाइड एंड प्रोसेस्ड. तो जितना ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड मार्केट फूड जंक फूड पैक्ड फूड अवॉइड करेंगे उतना ही एलर्जेंस का रिस्क कम होगा. क्योंकि वी डोंट नो के देयर आर थाउजेंड्स ऑफ केमिकल्स इन एनी काइंड ऑफ पैकेट फूड. सो आप किस चीज से एलर्जी आपको एलर्जी हो सकती है यू नेवर नो एंड इट्स डिफिकल्ट टू आइडेंटिफाई आल्सो. सो द बेस्ट वे इज टू अवॉइड कंज्यूमिंग. सर इट वाज अ ग्रेट इंटरव्यू. टू कंक्लूड दिस इंटरव्यू मैं चाहूंगी कि आप हमारी ऑडियंस को कुछ एडवाइस दीजिए जो समझ नहीं पा रहे हैं कि एलर्जी है या नहीं है या फिर वो मैं टैकल करना चाहते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर एलर्जीज यू हैव टू बी कॉशियस. आई वुड सजेस्ट मेंटेन अ डायरी. Having recurrent allergy from anything, find out the culprit, do your homework, write it down. So in most of the cases you will find it, yes I am allergic to this thing. If not, then please consult your doctor, do some blood test, do some test, do skin prick test, meet your doctor and take some medicines because at some point if reaction is severe, medications are required and modify your diet. Focus on the diet, that's a very important thing. And do wear some mask if you are living in Delhi NCR because of pollution is number one cause of allergies. And all those things will help you a lot. Thank you. Every time we talk about any disease, hamesha ye ek particular aata hai point, good lifestyle, good diet, yeah. And exercise. So ye bahut zyada important hai kisi bimari se bachne ke liye. And again, sir, thank you so much for your time. It was a great interview. Thank you.